हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है ऋतिक। आज मैं लेकर आ अपनी न्यू वीडियो। नज़ला खांसी ठीक कैसे करें जड़ से। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है तुलसी के पत्ते, यह लौंग सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। काली मिर्च, अजवाइन, थोड़ी सी हल्दी, गुड़ और अदरक, यह आपको ले लेना है दोस्तों। फिर हमारे पास है आधा जग में कटोरा कटोरा पानी का है। और हमें जो है ये सामग्री ले लेनी है। अदरक, काली मिर्च, ये क्या है, लौंग ये क्या है, हाँ तुलसी के पत्ते, हल्दी और गुड़। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसे बनाने चलते हैं। फ्रेंड्स, अब हम इसमें जो है ये सामग्री घेरते हैं। अदरक को जरा हमें खोट लेना है या फिर यूं ही घेर देना है बस। बंद कर दे।